अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो ये देखें, आज मैंने इनकी केज की सफाई की है और ये देखें इनके लिए मैंने जगह भी बनाई है, क्रेट भी लगाया ताकि अंडे दें। लेकिन यार ये तो अंडे ही नहीं दे रहे। इन दोनों का पेड़ लग चुका है। चलो यार जल्दी अंडे दे दूँ, बस खुशखबरी जल्दी सुनाओ ताकि मैं फिर मठियाई बंटा। हाँ सही है। अच्छा अब नीट क्लीन हो गया। वो पहले मैंने क्लीन इसलिए बिछाया था ताकि इनको सर्दी ना लगे। और ये इनके लिए झूला भी लगाया था और वो इन्होंने तोड़ दिया।